ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ 'ਚ ਦੇ ਚੈਨਲ 'ਚ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸ 7th ਦਾ ਮੈਥਮੈਟਿਕਸ ਦਾ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਨੰਬਰ 1। 7th ਦਾ ਮੈਥਸ ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਅਮ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਾਡਲ ਟੈਸਟ ਪੇਪਰ ਹੈ 1, ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕੁਸ਼ਚਨ। ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਨੋਟਬੁੱਕ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪੈੱਨ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 70-80% ਫਸਟ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ 'ਚੋਂ, ਇੱਕ ਜਾਂ ਹੋਰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 90-100% ਸਾਰਾ ਪੇਪਰ ਇਹਨਾਂ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ 'ਚੋਂ ਹੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਦਾ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਆਉਣੇ ਨੇ ਸੈਂਪਲ ਪੇਪਰ ਵੈਸੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੋਟ ਹੈ, ਭਾਗ ਉਡੇ ਵਿੱਚ 1-3 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ 16 MCQ, 7 ਖਾਲੀ ਸਥਾਨ ਅਤੇ 7 ਹੀ ਸਹੀ ਗਲਤ ਹੋਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਭਾਗ ਐਡ 'ਚ 4-7 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ ਜੋ ਕਿ 2-2 ਅੰਕਾਂ ਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਹੜੀ ਭਾਗ 'ਚ ਕਿਸੇ ਤਿੰਨ ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ 3 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟੇ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਜਾਏਗੀ, ਬਟ 4 ਅੰਕਾਂ ਦੇ ਹੋਣਗੇ 8-13। ਅਤੇ ਭਾਗ ਸੱਸੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸ਼ਨ 14-16 6 ਅੰਕਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਅੰਦਰੂਨੀ ਛੁੱਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 17+ MCQ ਨੰਬਰ 1, 17+-18 ਦਾ ਮੁੱਲ ਕੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਹੈ -1, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਅੱਗੇ ਹੈ 8 ਘੰਟੇ ਦਿਨ ਦਾ ਕਿੰਨਵਾਂ ਹਿੱਸਾ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ। 8 ਘੰਟੇ / 24, ਦਿਨ 'ਚ 24 ਘੰਟੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਇਹ ਆਏਗਾ 1/3, ਮਤਲਬ 1/3। ਅੱਗੇ ਹੈ 3, 1, 5, 7, 9 ਦਾ ਮੱਧਪਾਨ ਕੀ ਹੋਏਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਹੈ ਟੋਟਲ 25, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਕੁੱਲ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? 5। ਅਤੇ ਕੱਟੇ ਜਾਣ 'ਤੇ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਜੇਕਰ 7x + 4=39 ਹੈ, ਅਤੇ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੀ ਹੋਏਗੀ? ਇਹ ਉੱਧਰ ਜਾ ਕੇ ਮਾਈਨਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਏਗਾ 7x/35, ਮਤਲਬ 7x = 35, x = 35/7, ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 5। ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ ਪੂਰਨ ਕੋਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜਾ, ਡੈਸ਼ ਹੈ। ਪੂਰਨ ਕੋਨਾਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 90 ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਆਨਸਰ 180 ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੀ ਦਾ 90 ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸੀ ਦਾ ਆ ਰਿਹਾ 100, ਅਤੇ ਡੀ ਦਾ ਆ ਰਿਹਾ 80। ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ 90 ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਕੋਰੈਕਟ ਆਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ 6th, ਜੇਕਰ ਰੇਖੀ ਜੋੜਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਕੋਣ ਨਿਊਨ ਕੋਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਕੋਣ ਡੈਸ਼ ਹੈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਇਸਦਾ ਉੱਤਰ ਆਏਗਾ ਅਧਿਕ ਕੋਣ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੇ ਕੋਣ ਦੇ ਤ੍ਰਿਭੁਜ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਇਹ ਹੈ 178 ਆਏਗਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਆਨਸਰ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਠੀਕ ਹੈ। 178 ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕਰਕੇ 178 ਬਣੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ 180 ਬਣ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹਦਾ 178 ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ 120 ਦਾ 25% ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਇਹ ਆਏਗਾ 30, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ 30। ਅੱਗੇ ਹੈ 2/-5 × -2/2 ਦਾ ਕੀ ਹੈ ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ, ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ 1, ਠੀਕ ਹੈ, ਏ ਆਪਸ਼ਨ। ਅੱਗੇ ਹੈ 14 cm ਵਿਆਸ ਵਾਲੇ ਚੱਕਰ ਦਾ ਘੇਰਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਆਨਸਰ ਹੈ 44 cm, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਪਦ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਕਸ ਸਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਮਤਲਬ XX ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਇਹਦਾ XY ਹੈ, ਇਹਦਾ XY X ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਦਾ
वाई एक्स, वाई एक्स है, ठीक है, इसलिए अपने को बी ऑप्शन। अगे है फाइव से टू, फाइव द पावर टू मल्टीप्लाई थ्री बराबर है फाइव सिक्स दे, ठीक है, ए ऑप्शन आएगी। ठीक है, जो फाइव होंगे इनका ब्रैकेट चाहते तो मल्टीप्लाई होंगे, इसलिए अपने को आएगा सिक्स। अगे है टू द पावर सैवन तो टू द पावर फोर बराबर है, इस विच आप ए प्लस हो जाएंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई का साइन आएगा तो प्लस हो जाएंगे, ये हो जाएगा टू द पावर इलेवन। अगे है थर्टीन की पावर सिक्स डिवाइड बाय थर्टीन की पावर फोर की आएगा, ए विच माइनस हो जाएगा, थर्टीन सिक्स बाय फोर ए आएगा थर्टीन की पावर टू, मतलब बी ऑप्शन। केड़े अक्षर की कोई समिति रेखा नहीं होंगी, वह आंसर है पी, ठीक है, ए का आप करेंगे तो ए आ जाएगा, दोबारा कर दें, ठीक है। ए दा करेंगे तो ए दा हाफ इदा सेम आएगा, बी दा करेंगे तो बी दा भी सेम आएगा, पी दा करेंगे तो इदा हाफ आता है तो गलत हो जाएगा, इसलिए अपने को ऑप्शन आ जाती है ओ दा भी जो करेंगे आप हाफ आ जाता है, मतलब बराबर के वरते जाए, जिनकी समर्थी रेखा नहीं बनती, मतलब समिट्री नहीं बनती, वह है आंसर सी पी। अगे दिते चित्रां विचों केड़ा ठोस चित्र नहीं है, आंसर है इसका चतुर्भुज, अपन को चित्र नहीं दिते वैसे, आंसर है वैसे चतुर्भुज, ठीक है। अगे खालिस्तान पर हो, जो तुम चैनल के नवे फटाफट चैनल सबसक्राइब भी कर दो प्यारे विद्यार्थी, ठीक है। अगे है सब तो वड्डी ऋणात्मक संपूर्ण संख्या की होंगी है माइनस वन। अगे है तीन बटा चार का उल्ट क्रम की होएगा चार बाय तीन। अगे है दो कोणा जिन्हों का जोड़ 180 होवे तो उन्हें कोण कहते हैं संपूरक, ठीक है। अगे है त्रिभुज के अंदरले कोणा का जोड़ डैश होंदा है 180। अगे है सत बटा बारह माइनस ग्यारह बटा छत्ती, ठीक है, यहाँ पर सॉल्व करना है इदा है, ठीक है, अपन छत्ती बनाने वास्ते मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तीन बटा तीन ये आएगा चौबी बटा छत्ती, ठीक है, चौबी बटा छत्ती माइनस ग्यारह बटा छत्ती इज इक्वल टू दस बटा, इतने सॉरी इक्की आएगा, ठीक है, इक्की दस बटा थर्टी सिक्स, टेन बाय थर्टी सिक्स आएगा, तो अपना कट के भी लिख सकते हो, फाइव बाय एटीन भी लिख सकते हो, ठीक है। अगे है दो मीटर भुजा वाले वर्गों का खेत्रफल बराबर होंदा है, दो मल्टीप्लाई दो इज इक्वल टू चार मीटर स्केयर। अगे है एट एम एन स्केयर आंसर आ जाएगा फाइव एम एन स्केयर, ठीक है। अगे है दो संपूर्ण संख्यावां दा गलत एक सॉरी दो संपूर्ण संख्या दा भागफल हमेशा एक संपूर्ण संख्या होंदा है फॉल्स, एक पूर्ण संख्या दा उल्ट क्रम हमेशा एक पूर्ण संख्या ही होंदा है फॉल्स, त्रिभुज विच दो अधिक कोण हो सकते हैं गलत, थ्री बाय सैवन फोर बाय फाइव की है फॉल्स, सैवन एक्स वाई जैड माइनस थ्री एक्स वाई जैड फोर आना चाहिए इसलिए भी फॉल्स। अगे है a मल्टीप्लाई b इज इक्वल टू ए सही है, ठीक है अपना। अगे है संभुजी त्रिभुज विच घूमन कोण 70 डिग्री होंदा है, इहदा आंसर है गलत। अगे तुहाडे दो अंकां वाले प्रश्न आणगे, ठीक है, चार अंकों वाले होंगे, ठीक है।
ਇਹਨੇ ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਸੋਲਵਿੰਗ ਕੀਤੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੀ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹੁਣੇ ਦੇਖ ਲਓ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਈਏ ਠੀਕ ਹੈ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਆ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਬੱਚੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ ਪਹਿਲਾ ਹੈ ਭਾਗ ਐੜਾ ਦੋ ਅੰਕਾਂ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਗੁਣਾ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਕੇ ਗੁਣ ਫਲ ਪਤਾ ਕਰੋ 15 माइनस 20 कॉमन है तो माइनस 20 आप ले लेंगे ठीक है माइनस 20 मल्टीप्लाई 15 है तो इधर माइनस है इसलिए आप इसको इधर लिख लेंगे माइनस 20 मल्टीप्लाई 10 माइनस 200 आंसर आ जाएगा अपने को ठीक है अगे है एक शहर में जनसंख्या 25,000 तो घट के 24,500 रह गई है किन्ने प्रतिशत जनसंख्या घट गई है ठीक है जनसंख्या विच घाटा किन्ना है 500 ठीक है जनसंख्या विच घाटा प्रतिशत किन्ना आएगा 500 बटा 25,000 मल्टीप्लाई 100 ठीक है कटिंग कर देंगे तो आ जाएगा अपने को 500 बाय 250 एक एक जीरो कट देंगे तो आ जाएगा 50 बटा 25 तो आ जाएगा एक तो इतने आ जाएगा दो आंसर आएगा 2% ठीक है फटाफट बच्चे चैनल सबसक्राइब करो जी अगे है सरल करो ठीक है इस विच आपा करना है ए 2 दी पावर ए मल्टीप्लाई हो जाएगा 2 10 हो जाएगा सॉरी 2 दी पावर 10 हो जाएगी तो मल्टीप्लाई 7 दी पावर 3 है तो इधर नीचे सेम ही रहेगा ठीक है आपा यदि कटिंग करांगे आपा लिख देंगे 2 दी पावर 10 है अपने को 10 तक लिख लेंगे 10 बारी 2 लिख लेंगे इधर भी इदा ही करांगे तो कटिंग होने तो बाद अपने को एक रकम आ जाएगी 2 × 7 × 7 तो आंसर आ गया अपने को 98 अगे है जे तीन घर जिन्हां विच हरेक की पूजा 2 सेंटीमीटर है नू एक पासे तो मिलाया जावे जाता है तो बने कनाव का माप दसो ठीक है सारे का 2-2 हो गया ठीक है लंबाई कितनी है 2-2-2 2 × 2 + 2 + 2 हो गया अपने को 6 सेंटीमीटर ठीक है उवें ही कनाव की चौड़ाई कितनी है अपने को 2 मीटर तो लंबाई कितनी है 2 मीटर तो आंसर अपने को आ गया है 6-2-2 अगे 4 अंकों वाले प्रश्न होंगे थोड़े ठीक है जोड़े दूसरे ऑप्शन वाले ने तुम दसने ठीक है मतलब असी सॉल्व नहीं किए हो जो सॉल्व किए उ अपलोड किए जा रहे हैं इंपोर्टेंट ने इसलिए इन्होंने दिखाए जा रहे ठीक है एक किताब की कीमत 117 1/2 है ठीक है मतलब 235 रुपये है तो आप फाइंड करनी है कि 8 किताबों का मुल कितना होगा अपने को आ जाएगा ये 235/2 मल्टीप्लाई 8 कटिंग हो जाएगी तो अपने को आंसर आ गया 940 रुपये ठीक है अगे है दिते गए चित्र एक्स वाई जैड का मुल पता करो ठीक है जेड़ा जैड 60 है शिखर सुंगल खून करके मतलब लीनियर होंगे जिदा शिखर सन्मुख खून करके ये आ गया अपने को 60 बन गया ठीक है आप हूँ x 60 + x + 60 इजक्ल टू 180 करा ठीक है रेखी जोड़ा है तो हो गया अपने को रेखी जोड़ा होने करके 120 आ गया तो वाई तो एक्स शिखर जोड़ा हैं इसलिए इन्होंने वाई 120 आ गया तो अपने को एक्स आ गया 120 वाई 120 तो जैड 60 आ गया ठीक है अगे है त्रिभुज के कोण का अनुपात 5-6-7 है हरेक कोण का माप पता करो ठीक है साफ दिख नहीं रहा वैसे मान लवो त्रिभुज के कोण 5x 6x 7x ठीक है 5 7 6 त्रिभुज के तिना कोणों का जोड़ 180 आया तो आप फाइंड करना है ठीक है प्लस कर लेंगे 5 6 7x का टोटल 18x हो गया तो आ जाएगा अपने को टोटल 10 डिग्री तो इन्हों का आप माप पता कर लेना
फाइव एक्स का आएगा 50, सिक्स एक्स का 60 तो सेवन एक्स का 70। अगे है अनीता ने 500 रुपये का कर्जा 15% दर से लिया, उसने साल बाद किन्ने पैसे देने पड़ेंगे? ठीक है, मूलधन किन्ना है अपने को 500 रुपये, ठीक है, जिन्होंने लिया। दर किन्ना है 15% सालाना देना है उसने, तो समा किन्ना है एक साल, ठीक है, साधारण ब्याज किन्ना है आप फाइंड करेंगे, मूलधन मल्टीप्लाई दर मल्टीप्लाई समा, सो मल्टीप्लाई करने 75 रुपीज आ गया, मतलब 75 रुपये आ गया वह मुल, मतलब जिन्ना ब्याज देने उन्हें, तो टोटल हो गया 575 रुपये उसने देने हैं। अगे हाल अगे है, जेकर बी इजक्ल टू 2 है परंतु ए 2 स्केयर 2 ए स्केयर प्लस 2 बी स्केयर इजक्ल टू 10 होवे तो ए का मुल पता करो, ठीक है, 2 ए प्लस बी स्केयर लिखांगे आप, ठीक है, 10 2 ए प्लस 2 बी 2 स्केयर इजक्ल टू 10, 2 ए प्लस 4 इजक्ल टू 10, 2 ए प्लस 10 माइनस 4 तो आ गया अपने को 6, ठीक है, 6 बाय 2 आ गया आंसर ए दा 3। अगे है माइनस 2 ते माइनस 1 एक विचकार, माइनस 2 ते माइनस 1 विचकार 5 प्रमेय संख्या 2, ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे माइनस 1 मल्टीप्लाई 10 बाय 10 आ गया 10 बाय माइनस 10 बाय 10, तो इधर आ गया माइनस 20 बाय 10, तो 11 तो 19 माइनस 19 तक तुसी कोई भी संख्या लिख देनियां हन। अगे तुहानू आ जाएंगे 6 अंकां वाले प्रश्न, ठीक है, गणित की एक प्रीख्या विच 15 विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए 25 विचों हेठ लिखे हैं 19, 25, 23, 20, 15, 10, 5, 10, 25, 20, 24, 12, 20 अंकड़िया का मध्यपान बहुवद ते मधिक का पता करनी है, ठीक है, दिते अंकड़े ने, ठीक है, मैं तुम दसते ने अंकड़िया का जोड़ है 263 बने है, तो मध्य मान है यदा हैगा है अंकड़िया का जोड़ बाय अंक अंकड़िया की गिनती, अंकड़िया का जोड़ 265 है, तो 15 विद्यार्थी ने पेपर दिता सी आ गया 17.53 आ गया, ठीक है, मध्यक तो ये है 20, तो बहुवद अपने को 20 आ गया, तो आंसर कंप्लीट हो गया। अगे है 15वां प्रश्न, एक संख्या 5 गुणा विच 7 जोड़न ते 57 प्राप्त हुंदा है, ते संख्या प्राप्त पता करो, मान लो वो संख्या x है अपने कोल, ठीक है, प्रश्न अनुसार 5x प्लस 7 इज इक्वल टू 57 है, ठीक है, इन्हें सॉल्व करने तो बाद x इज इक्वल टू 50 बाय 7 5 आ जाता है, तो इसलिए संख्या x अपने को आ गई 10, ठीक है। अगे है वर्गकार पार्क के परमय परिमाण 14 मीटर है, इसका खेत्रफल पता करो, ठीक है, वर्गकार पार्क है, पूजा है पूजी है, ठीक है, परिमय संख्या 148 है, 4 मल्टीप्लाई पूजा करनी है 148, पूजा 148 बाय 4 आ जाएगा, तो अपने को आ गया 37 मीटर, ठीक है, वर्ग का खेत्रफल का पूजा मल्टीप्लाई पूजा 37 मल्टीप्लाई 37 हो गया, तो आंसर आ गया 369 मीटर स्क्वायर। जो चैनल सब्सक्राइब नहीं तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब भी कर दो, तो होर भी सैम पेपर सैम्पल नंबर 2-3 मैथ का तो होर भी अपलोड किए जाएंगे, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करो, तो बैल आइकन बटन भी प्रेस कर दो कि जो वीडियो अपलोड की जाए नवी तक पहुँच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है, धन्यवाद।